गुड इवनिंग दोस्तों। आज दोबारा से मैं आया हूँ आप लोगों के सामने प्रशांत कौशिक यूट्यूब चैनल में। और आज का हमारा टॉपिक है हियरिंग लॉस के बारे में, और उसको कैसे कंट्रोल करें, कैसे रोके, उसके बारे में हम लोग का आज का टॉपिक है। तो दोस्तों देखिए, हियरिंग लॉस का बहुत सारा कारण हो सकता है। उसके प्री नेटल कॉजेज हो सकते हैं, पोस्ट नेटल कॉजेज हो सकते हैं और नेटल कॉजेज हो सकते हैं। दूसरा, अगर कोई ट्रॉमा हो गया उसकी वजह से भी हो सकता है, और कॉन्जेनाइटल भी हो सकता है, एज रिलेटेड भी हो सकता है, जो नर्व डेफनेस बोलते हैं। तो कई सारे कारण हैं जिसकी वजह से हियरिंग लॉस हो सकता है। तो पहले इसमें आपको ये करना है कि आप अगर छोटे बच्चे हैं, न्यू नेटल बेबी हैं, तो उनका जल्द से जल्द हम हियरिंग स्क्रीनिंग टेस्ट कराएंगे। जैसे OE टेस्ट आता है, ऑटो एकॉस्टिक एमिशन। फिर उसके बाद हम बेरा कराते हैं। तो उसमें जो WHO का रूल है उसके अकॉर्डिंग हमें चलना चाहिए। और हम न्यू नेटल बेबी का भी, बच्चों का भी हम हियरिंग स्क्रीनिंग प्रोग्राम, जो अर्ली आइडेंटिफिकेशन एंड अर्ली इंटरवेंशन प्रोग्राम जो चलता है, उसके थ्रू हम कर सकते हैं। तो उसमें क्या होता है कि अगर हम अर्ली आइडेंटिफाई कर लिए कि बच्चे को क्या प्रॉब्लम है, तो हम अर्ली स्टेज में फिर अर्ली इंटरवेंशन के जरिए फिर उसको हम क्योर एंड कंट्रोल कर सकते हैं। तो छोटे बच्चे हैं तो आपको प्रॉब्लम अगर ऐसा लग रहा है कि हमारा बच्चा सुन नहीं पाता है, धीमी आवाज़ नहीं सुन पाता है, फिर साउंड रिफ्लेक्सेस नहीं है, वो आवाज़ पे चौंकता नहीं है, देखता नहीं है, तो इस कंडीशन में आपको ऑडियोलॉजिस्ट एंड स्पीच थेरेपिस्ट के पास जाना चाहिए। आप ENT के पास भी जा सकते हैं। और वहाँ पे कई सारी जांच होने के बाद में फिर पता चलता है कि आपके जो ऑडियोलॉजिस्ट है वो बताएंगे कि आपको सुनने में क्या प्रॉब्लम है। फिर हियरिंग एड लगना है, कौन सी जांचें होनी हैं, कब होनी है, ये सारे आपको ऑडियोलॉजिस्ट बताएंगे। और बोलने से रिलेटेड प्रॉब्लम है तो पहले जब हम सुनने पे कंट्रोल करेंगे, उस पे जब आएंगे, उसके बाद हम बोलने के लिए आएंगे स्पीच थेरेपी, वो आपको स्पीच थेरेपिस्ट बताएंगे। तो ये रिहैबिलिटेशन है और पुनर्वास इसको हिंदी में बोलते हैं। तो ये एक टीम एफर्ट है। इसमें ऑक्यूपेशनल थेरेपिस्ट का भी रोल होता है, रिहैबिलिटेशन में साइकोलॉजिस्ट का रोल होता है, स्पेशल एजुकेटर का रोल होता है, ऑडियोलॉजिस्ट का रोल होता है, स्पीच थेरेपिस्ट का रोल होता है, सम केसेस में फिजियोथेरेपिस्ट का भी रोल होता है। तो ये इट्स अ टीम एफर्ट। सो आपको एक अच्छे रिहैबिलिटेशन सेंटर में, एक स्पीच एंड हियरिंग क्लिनिक में जाना है अगर आपको ऐसा सुनने बोलने से रिलेटेड आपको प्रॉब्लम होता है तो। और सुनने में दिक्कत है तो 3 टाइप की सुनने की प्रॉब्लम होती है नॉर्मली। एक तो कंडक्टिव लॉस होता है, मिक्स्ड हियरिंग लॉस होता है, सेंसरी न्यूरल हियरिंग लॉस आता है। कान के पर्दे वगैरह में दिक्कत है तो कंडक्टिव लॉस आएगा, ट्रॉमा वगैरह है। हड्डियों में दिक्कत है तो मिक्स्ड हियरिंग लॉस, कई सालों से कान बह रहा है उसकी वजह से सुनने में प्रॉब्लम है तो मिक्स्ड हियरिंग लॉस होता है। ऑटोस्क्लेरोसिस, जो हड्डियों का फिक्सेशन और सिकुलर चेन डिफॉर्मिटी हो जाती है। और सुनने की नस में खराबी है तो सेंसरी न्यूरल हियरिंग लॉस आता है। जैसे सपोज ओल्ड एज में कोई पेशेंट है हमारे पास, 90 साल के, 85 साल के पेशेंट आए हैं, कोई सुनने में प्रॉब्लम है, उनका कान नहीं बह रहा है, तो वो डेफिनेटली सेंसरी न्यूरल हियरिंग लॉस के पेशेंट हो सकते हैं। और उनका हम सुनने की जांच करके फिर उनको कौन सी मशीन लगनी है, ये ऑडियोलॉजिस्ट अकॉर्डिंग टू टेस्ट फिर वो बताते हैं कि उनको कौन सा मशीन लगना है। तो आपको कुछ भी ऐसा तरह किसी भी तरीके का प्रॉब्लम है तो आप उसको अर्ली स्टेज में कंट्रोल कर सकते हैं। आपको देर नहीं करना चाहिए कि मैं बाद में जाऊंगा, अभी तो ठीक है, काम चल रहा है, ऐसा कुछ भी नहीं होना चाहिए। तो आप जल्द से जल्द किसी भी स्पीच एंड हियरिंग क्लिनिक पे जाएं, अपने सुनने की जांच कराएं। बच्चा बोल नहीं रहा हो फिर उसकी स्पीच थेरेपी के लिए बात करें। छोटा बच्चा हो जिसको सुनने बोलने में प्रॉब्लम, आपको ऐसा लग रहा है कि नॉर्मल बच्चे से कहीं अलग है, तो आप स्पीच एंड हियरिंग क्लिनिक आपके शहर में जहां कहीं भी हो, आपके ऑडियोलॉजिस्ट जहां भी हों, आप पता करें और पता करके फिर वहां जाकर के इसका ट्रीटमेंट करा सकते हैं। और
अवेयरनेस होना चाहिए। आजकल अवेयरनेस नहीं है, तो हम यही कहेंगे कि आप लोग, आजकल गूगल का ज़माना है, आप लोगों को पता नहीं है कोई भी चीज़ तो आप गूगल करें, कौन सी क्लिनिक कहाँ पे है वो पता करें, और जल्द से जल्द जा कर के फिर इसका ट्रीटमेंट कराएं। और इससे फ़ायदा क्या होगा कि आपके बच्चे के फ्यूचर के लिए बहुत ही अच्छा होगा। जो काम हम 1 साल, 1.5 साल, 2 साल में कर सकते हैं, वो चीज़ अगर आप अर्ली स्टेज में ना करके लेट स्टेज में जाके करते हैं, 5 साल में, 6 साल में, 7 साल में, 10 साल में, फिर वो फायदा आपको नहीं मिलेगा। जो काम आप अर्ली स्टेज में करेंगे तो बच्चे के ग्रोथ के लिए, बच्चे के स्पीच एंड लैंग्वेज डेवलपमेंट के लिए ये बहुत ही अच्छा होगा। तो दोस्तों, आपको लेट नहीं करना है। स्पीच एंड हियरिंग प्रॉब्लम से रिलेटेड कुछ भी हो, आप जल्द से जल्द स्पीच थेरेपिस्ट के पास जाएं, ऑडियोलॉजिस्ट के पास जाएं, ईएनटी के पास जाएं, पेडियाट्रिक कंसल्ट कर सकते हैं। तो ऐसी बहुत सी सारी चीज़ें हैं जहाँ पे ईएनटी डिपार्टमेंट है, ऑडियोलॉजी स्पीच थेरेपी डिपार्टमेंट है, वहाँ जा करके आप कर सकते हैं। फिर किसका क्या रोल है ये लोग वही बताएंगे। हियरिंग लॉस बहुत से टाइप के हो सकते हैं। कई बार पेशेंट मेलिंगरिंग करता है, झूठ बोलता है, फंक्शनल हियरिंग लॉस, तो उसका भी कई सारा टेस्ट होता है। बेरा टेस्ट के थ्रू आप पता लगा सकते हैं कि बच्चे में क्या प्रॉब्लम है। मतलब आप टेस्ट के एक्यूरेसी के बारे में बेरा टेस्ट में पता लगा सकते हैं, ओईटी, क्योंकि वो एक ऑब्जेक्टिव टेस्ट है। उसमें पेशेंट का रोल ज़्यादा नहीं होता है जितना ऑडियोमेट्री में पेशेंट का रोल ज़्यादा होता है, क्योंकि वो एक सब्जेक्टिव टेस्ट है। तो फॉर ऑथेंटिसिटी एंड फॉर एक्यूरेसी ऑफ द टेस्ट यू विल हैव टू गो फॉर बेरा टेस्ट। सो आगे भी मैं इस तरीके का वीडियो अपलोड करते रहूँगा जिसमें इस फील्ड से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम हो। तो दोस्तों, आपको अगर कोई भी क्वेरी आती है, इससे रिलेटेड कोई भी पूछना हो, तो आप कमेंट बॉक्स में जाके कमेंट कर सकते हैं। और अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तब तक के लिए थैंक यू दोस्तों, धन्यवाद।